मैं मोहम्मद फ़हीम खान, मजदूर परिषद की आवाज़ न्यूज़ बदायूं से। हम नसीरपुर गौसू में हैं और देखते हैं लोगों की क्या समस्याएं हैं। जी, हाँ मौलाना, क्या नाम है आपका? मेरा नाम मोहम्मद फ़रीद। जी। गांव का मैं नाम? नसीरपुर गौसू, तहसील सहसबान, जिला बदायूं से। जी। क्या समस्या है इस गांव की? अरे सर, समस्याएं तो बहुत हैं। हमारा गांव जो है ये गंगा नदी के बीच में है जी। और ये मेन स्ट्रीम धारा से कटा हुआ गांव है। जी। यहाँ पे एक आप देख रहे हैं ये सामने लाइट, ये लाइट के तार हैं, कितने जर्जर अवस्था में हैं। 20-25 साल हो गए हमारे गांव में लाइट आए हुए। जी। पहले तो बिल्कुल आती ही नहीं थी। एक छोटा सा ट्रांसफार्मर रखा हुआ था, बार बार फूक जाता था। अब वो बड़ा रकबा दिया है, लाइट आ रही है। लेकिन दिक्कत ये है कि ये तार जो है रोज़ाना किसी न किसी पे कट के गिरते रहते हैं। 3-4 लोग मर चुके हैं यहाँ पे, मौत हो चुकी है। अब वो अब्दुल भाई और शबाब भाई और भी कई, एक बच्चा था, और कुत्ते यहाँ पे 3-4 मर चुके हैं। ऊपर गिर जाते हैं और किसी के भी ऊपर गिर जाते हैं, कई लोग ज़ख्मी हो गए। कई बार प्रशासन को लिखित में भी दिया गया, वैसे भी शिकायत की गई और प्रशासन इस तरफ कोई तवज्जो नहीं दे रहा है। और भी अगर ऐसे ही रहा तो किसी न किसी न कोई बड़ा हादसा हो जाएगा गाँव में। तो प्रशासन को इस पर तवज्जो देनी चाहिए और ये जो है केबल बिछवाई जाए यहाँ पे, ताकि ये आए दिन होने वाले हादसों को रोका जा सके। और भी यहाँ पे एक स्वास्थ्य केंद्र की बहुत ज़्यादा ज़रूरत है। लोगों की तबीयत ख़राब होती है, कोई गाँव में डॉक्टर नहीं है, इतनी बड़ी आबादी है, कोई डॉक्टर नहीं है, और किसी की तबीयत ख़राब होती है, रात-वात में लेकर के जाते हैं, तो रास्ता इतना ख़तरनाक है कि वहाँ पे चोर लूट लेते हैं और कई लोग लुट चुके हैं वहाँ पे। और अगर यहाँ पे एक छोटा-सा स्वास्थ्य केंद्र कायम कर दिया जाए, कोई डॉक्टर बैठे एकांत, तो लोगों की परेशानी दूर हो जाएगी। हाई इलाज के लिए वो बाहर जा सकते हैं और जो है प्राथमिक उपचार के लिए वो यहाँ पे प्राथमिक उपचार उन्हें मिल जाएगा। तो ये काफ़ी लोगों की समस्या है जो हल हो जाएगी। दूसरी एक समस्या जो है वो रास्ते की है नसीबपुर का। रास्ते का ये आलम है, आप देखेंगे, आप भी आए होंगे, आपने देखा होगा किस तरीके का रोड उखड़ा हुआ, कितना टेढ़ा-मेढ़ा। ये सिर्फ़ और सिर्फ़ 7-8 किलोमीटर का सहसवान से दूर है। और जब ये घूम करके जाते हैं तो ये 10-15 किलोमीटर पड़ता है घूम-घूम करके, और वो भी रोड बहुत ज़्यादा उखड़ा हुआ। प्रशासन से मेरी अपील ये है कि वो बड़ेरिया घाट पर पुल बन जाए और ये सीधा रोड जो है कचला रोड पर मिल जाए। मेन शेजवान से मिला दिया जी, जाए। तो वो जो है ये सीधा रास्ता हो जाएगा नसीबपुर के लिए। लोग जो है रास्ते की वजह से अब रिश्ते नहीं करते इस गाँव में, लोगों के रिश्ते टूट जाते हैं लगे-लगाए। ये बड़ी समस्याएँ आती हैं। और ये एजुकेशन को लेकर के आप देखें, हमारे गांव में एक स्कूल है, इतनी बड़ी आबादी है, तो कोई अच्छा स्कूल हो जिससे जो है बच्चों को यहाँ पे अच्छी एजुकेशन मिले और वो जो है मेन स्ट्रीम धारा से जुड़ सकें, तो गवर्नमेंट को इस पर भी तवज्जो देनी चाहिए। चलिए, ठीक है। हाँ, आप कुछ बोलना चाहेंगे? मैं यही बोलना चाहूँगा इस मामले में कि ये बहुत पिछड़ा इलाका है और बहुत कोई काम इस इलाके में होता नहीं है। बहुत परेशानी का सामना करना पड़ता है और बहुत बड़ी समस्या है। इस गांव में कोई काम नहीं होता सरकारी। बहुत दुखी हैं यहाँ, बहुत परेशान हैं और बहुत ज़्यादा यहाँ पर परेशानियाँ आ रही हैं लोगों के साथ। हादसे बहुत होते हैं यहाँ पर, मौतें भी बहुत होती हैं। बिजली से लोग जल के मर जाते हैं ऐसी। बहुत दिक्कत हो रही है, बहुत परेशानी। हाँ, आप बताइए क्या नाम है आपका? जी, मेरा नाम मुशीर अहमद है। जी, क्या समस्या है? समस्या ये है कि यहाँ पे रास्तों की हालत बहुत खस्ता हालत है जी। और बिजली का तो बहुत बुरा हाल है, जिसमें कि न रात को न दिन में बहुत कम आती है। जी। और सबसे मेन बात है यहाँ की रास्ता। हाँ, रास्ता तो देख लिया। हाँ, रास्ता बहुत ख़राब है और हम चाहते हैं कि यहाँ पे हमारे गांव में केबल पड़ जाए, जो मोटी वाली केबल आती है वो पड़ जाए, जिससे लाइट का जो इंतजाम है वो सही हो जाए। और थोड़ा प्रशासन बहुत आपकी तरफ देखता नहीं है आपके गाँव? प्रशासन देखता है, लेकिन उसमें देखने से क्या होता है जब तक कुछ उस पर कार्रवाई ना करी जाए। अच्छा, ये बिजली के लिए कोई आपने हाँ, दिया? 2-1 बार कोशिश की? एप्लीकेशन दी है, 2-1 बार, लेकिन उस पर आज तक कोई सुनवाई वगैरह कुछ नहीं हुई।